हेलो फ्रेंड्स, आज है हमारे पास एक बार फिर से NS200। हमें इसमें क्या करना है, इसमें एक चैन की आवाज़ आती है खट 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 खट। तो पहले मैं दिखा देता हूँ किस चीज़ से आती है। तो मैं कैमरे को थोड़ा नज़दीक ले जाता हूँ। आप देख सकते हैं ये रबड़ होती है, ये कट जाती है तब चैन की आवाज़ आती है, जैसे आप सुन भी सकते हैं। ये क्या होता है, स्विंग आर्म में टच होने लग जाती है, इस कारण चैन में आवाज़ आने लग जाती है। तो हमने जो इसकी रबड़ डालनी है वो कुछ इस प्रकार होती है। इसको चेंज करने के लिए हमने पूरा स्विंग आर्म खोलना पड़ेगा। स्विंग आर्म खोलने के लिए हमें बहुत सारे इसमें नट बोल्ट खोलने हैं, बहुत सारे, काफ़ी टाइम लग जाता है एक छोटी सी रबड़ बदलने के लिए। कंपनी ने एक तो इसमें चैन लॉक नहीं दिया है, और आप चेचिस देख चुके हैं इसका चेचिस कैसा है। तो इसमें बहुत सारे नट खोलने में, आपको जल्दी से गाड़ी के पास चलते हैं और दिखा देता हूँ। सबसे पहले हमने इसका टायर खोलना है। जैसे कि आपको पता है, टायर खोलने के लिए हमें इसका ये 22 नंबर का बोल्ट खोलना है। पिछला मडगार्ड खोलना है तो 2 बोल्ट ये खोलने हैं। ये मडगार्ड भी खोलना है तो हमने ये 2 बोल्ट खोलने हैं, और 2 बोल्ट ये अंदर होते हैं, एक इधर एक इधर। और उसके बाद हमने शॉकर का एक बोल्ट ये भी खोलना है, एलेंकी वाला। और दोनों फुटरेस्ट होल्डर ये फ्रंट वाले बाहर निकालने हैं एलेंकी से। मैं इधर से भी दिखा देता हूँ। ऐसे ये 2 बोल्ट ये चैन कवर के निकालने हैं, और ये होल्डर भी बाहर निकालना है। उसके बाद हमारा स्विंग आर्म बाहर आएगा। तो चलिए सीधे शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। सबसे पहले मैं यहाँ से देख लेता हूँ जो हमने काम करना है। सबसे पहले जी हम एक 22 की गोली डामी से हम पहिए का बोल्ट खोल लेते हैं। जितने अच्छे टूल होंगे उतना इजी काम होगा और थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो ये हमारा बोल्ट खुल चुका है। ये पत्ती निकाल लेंगे, और चैन एडजस्ट करते समय जो इसमें नंबर दिए होते हैं दोनों साइड से बराबर रखेंगे, तभी आपका चैन स्पॉकेट थोड़ा लंबा चलेगा, अच्छा चलेगा। 22 नंबर का बोल्ट खोल लिया है मैंने। 22 नंबर बोल्ट खोलने के बाद मैंने अभी इसके जो 12 नंबर के बोल्ट हैं, मैं दोनों बोल्ट खोल लेता हूँ। नॉर्मली एलेंकी के होते हैं, इसके ज़्यादा बार खुल चुके थे तो मैंने इसमें 12 नंबर के बोल्ट डाल दिए हैं जो कि ईजिली खुल जाते हैं। ये दोनों बोल्ट खोलने के बाद इसका मडगार्ड जो है बाहर निकाल लिया जाएगा। नट बोल्ट थोड़ा संभाल से और सावधानी से रखें ताकि खोए ना, फिर आपको परेशानी होगी। तो मैंने ये मडगार्ड अभी बाहर निकाल लेता हूँ। उसके बाद जो है मैंने इसके एक्सल ठोकना है और एक्सल हथौड़ी से ठोकना है। तो चूड़ी पे ध्यान दें, नहीं तो इसकी चूड़ियाँ ख़राब हो जाती हैं। और ये मैं एक्सल बाहर निकाल लेता हूँ। इसमें थोड़ा पेचकस की मदद लेनी पड़ेगी, थोड़ा टाइट हो रहा है। और ऐसे में नॉर्मली हमारा एक्सल बाहर आ जाएगा और ईजिली हमारा टायर बाहर आ जाएगा। मैं आपको इसका टायर बाहर निकाल के दिखा देता हूँ। और ये जो इसमें चाइनीज़ पॉकेट बदलना है, इसमें भी ऐसा ही करना पड़ेगा। उसमें काफ़ी दिमाग ख़राब होता है। अभी मैं इसकी चैन उतार लूँगा ताकि टायर आसानी से बाहर निकल जाए। चैन बाहर निकाल लेते हैं, और हमारा जो रिम है ये रियर व्हील बाहर आ जाएगा। तो अभी मेरा रिम बाहर आ चुका है। अब मैंने इसको, जो मैंने आपको नट बोल्ट बताए थे मडगार्ड के, मैं इसके नट बोल्ट निकाल लेता हूँ। सारे नट बोल्ट खोल लेता हूँ। काफ़ी सारे नट बोल्ट दिए हैं इसमें। एक छोटी सी चीज़ बदलने के लिए इतना कुछ खोलना पड़ता है, बस कभी कभी तो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, कस्टमर का भी टाइम लग जाता है। और अब इतना काम करेंगे तो उसमें थोड़ा उसका बैलेंस भी बढ़ जाएगा, पैसा थोड़ा ज़्यादा लगेगा। अब जितनी देर का काम होगा उतना थोड़ा खर्चा बढ़ता है। तो मैं ये बोल्ट खोल लेता हूँ सारे। अभी मैं इसके बोल्ट लगभग खोल ही चुका हूँ। उसके बाद अब हमने इसका शॉकर का बोल्ट खोल लेते हैं, एलेंकी वाला। ये शॉकर का बोल्ट मैंने खोल लिया है। अब मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। और मैं इसमें एक चीज़ बता देता हूँ कि तो मैंने बहुत ज़्यादा मतलब लगाया, इसको खोलने की कोशिश की। अब ये फुटरेस्ट होल्डर बाहर निकाल लेता हूँ। लेकिन अब मुझे लगता है कि इसका एक बोल्ट खोल लेते हैं। अब कैंची को बाहर निकालने का टाइम आ गया है। इसमें जो है 19 नंबर का एक बोल्ट दे रखा है। इसको 19 नंबर का गोटी चाहिए हमको इसको बोल्ट खोलने के लिए। ये मेन बोल्ट होता है कैंची का, स्विंग आर्म जो इसी में रुका रहता है पूरे का पूरा। अब मैं ये बोल्ट ढीला कर लिया है, मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ एक्सल से ठोक के। ये आ चुका है एक्सल बाहर। अब ये कैंची बाहर निकालनी है। मैं आपको एक बार रबड़ दिखा देता हूँ थोड़ा नज़दीक से। एक बार कोशिश कर लेते हैं, अगर ऐसे निकलती है तो। ये 2 स्क्रू खोलने पड़ेंगे, एक ऊपर एक नीचे होता है इसमें। दोनों स्क्रू बाहर निकाल लेते हैं। मैं स्क्रू खोल दिया, मैं बाहर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, ये नहीं निकल रहा है। तो मुझे लगता है कि अब इसका साइलेंसर भी बाहर निकल, इसके लिए हमने साइलेंसर भी खोलना पड़ा, क्योंकि ये स्विंग आर्म में जो ये पाइप दे रखा है इसके बिना हमारी कैंची निकल नहीं रही थी। और ये रही इसकी रबड़। बस यही रबड़ बदलनी है, ये है वो रबड़, और हमारा काम कंप्लीट होता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए,
शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।